नमस्कार दोस्तों, मैं विक्रम सिंह अनमोल एग्रो फार्म में आपका तहे दिल से स्वागत है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमारा 20 डेज़ का चिक्स है। अभी शाम के वक्त हो रहे हैं, बड़े ही मस्ती से जैसे देख रहे हैं आप, दाना खा रहे हैं। हमने इन्हें खाने के लिए दर्रा दे रखा है। ये देसी जुगाड़ू तरीका से, ये देख सकते हैं, ये ड्रिंकर है और फीडर भी देसी जुगाड़ू लकड़ी का बनाया है हम लोगों ने, फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए अपने ज़रूरतमंद दोस्तों को। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही।